मुझे आप मना मत कीजिए, मैं आपको बचपन से ही प्यार करती हूँ। मैं आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। आपको जैसी तोती पसंद है वैसी मैं भी बनने की कोशिश भी करूँगी। जंगल में सभी जानवरों और पंछियों में एकता और तालमेल थी, लेकिन उनमें सभी में मोटू तोता सबसे अलग और अपने आप पर घमंड करने वाला था। मोटू सुनो जी सुनो, मैं तुमसे प्यार करती हूँ और तुमसे शादी भी करना चाहती हूँ। हरियाली तोती, मैं अभी अकेला ही ठीक हूँ और मैं तुम जैसी एकदम सिंपल तोती से शादी नहीं कर सकता हूँ। मुझे तो ज्यादा गोरी और टापो टाप दिखने वाली तोती चाहिए। मुझे आप मना मत कीजिए, मैं आपको बचपन से ही प्यार करती हूँ। मैं आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। आपको जैसी तोती पसंद है वैसी मैं भी बनने की कोशिश भी करूँगी। तुम मेरा रास्ता छोड़ो और यहाँ से हटो, मुझे कहीं और घूमने के लिए जाना है। तुम अपने लिए कोई काला कलूटा तोता ढूंढकर अपना पति बना लो। मोटू तोता यहाँ बोलकर वहाँ से चला जाता है। वहाँ हरियाली तोती चुपचाप रोती रहती है। हे भगवान, मुझ में क्या कमी है? मैंने जिसे बचपन से ही चाही और उसी के साथ जिंदगी बितानी चाहिए, वहाँ मेरे बारे में यहाँ सोचता है। मोटू तोता के मना करने से हरियाली तोती रोती रहती है, तो वहाँ टूने और कालू कौवा आते हैं। हरियाली बहना, तुम ऐसे पेड़ पर बैठकर क्यों रो रही हो? हमें भी बताओ कि तुम्हें क्या हुई है। टूनी दीदी, मैं तुम्हें क्या ही बताऊं, मैं जिससे प्यार करती थी वह मुझे नापसंद बोलकर चला गया। मैं रो नहीं तो क्या करूं, तुम ही बताओ ना। ऐसे हिम्मत नहीं हारते हैं हरियाली बहना। अगर कोई भी कार्य एक बार में सफल हो जाए तो आज सभी सक्सेस होते। तुम्हें भी अब बार बार मोटू तोते को मनानी होगी, तब तो बात बनेगी ना। टूनी की यह बात सुनकर हरियाली तोती खुश हो जाती है और सीधे अपने घर चली जाती है। फिर आईने के सामने में मेकअप और क्रीम लगाकर मोटू तोती के पास जाती है। हरियाली हरियाली, तुमने अपनी ये क्या हाल बना ली हो, लेकिन तुम अपनी इस हाल में काफी सुंदर लग रही हो। आज कुछ खास बात है क्या? मैं तो केवल तुम्हारे लिए ही सच कर आई हूँ। तुम्हें जैसी तोती चाहिए वैसे मैं बनने की कोशिश कर रही हूँ। हरियाली, मुझे तुम दोस्त ही अच्छी लगती हो, लेकिन मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ। तुम अपने लिए कोई अच्छा सा तोता ढूंढ लो। यह बात सुनकर हरियाली वापस अपने घर आ जाती है और मुंह लटकाकर रोने लगती है। इधर जग्गू सियार अपनी भोजन की तलाश में घूमते रहता है, तो उसे बग्गू भेड़िया दिखाई पड़ता है। बग्गू भेड़िए, मुझे जोरों का भूख लग रहा है, तो तुम्हारे पास खाने को कुछ मांस है क्या? जग्गू मेरे मित्र, मेरे पास जो मांस था उसे मैं अभी अभी खाकर अपने गुहा से आया हूँ। तुम जंगल घूमकर देखो, कहीं कोई जानवर मिल जाए तो। यहाँ सुनकर जग्गू सियार जंगल की ओर अपनी भोजन की तलाश में निकल जाते हैं, तो एक पेड़ पर उसे तोता सोते हुए दिखाई पड़ता है। मुझे तो कोई जानवर मिल ही नहीं रहा है। मैं इस तोते को ही पेड़ पर चढ़कर अपना भोजन बना लेता हूँ। जग्गू सियार जैसे तैसे करके पेड़ पर चढ़ जाता है और मोटू तोते को पकड़ लेता है। इधर हरियाली तोती सज धज कर फिर मोटू तोते से मिलने के लिए आती रहती है। मोटू तोते को सियार के मुंह में देखकर हरियाली सियार को अपनी चोंच से काटने लगती है। चोंच की दर्द से जग्गू सियार नीचे गिर जाता है और वहाँ से भाग जाता है। हरियाली, आज तुमने अपनी जान पर खेलकर मुझे बचाई हो। मैं तुम्हारा कर्जदार हूँ अब। ऐसा नहीं है जी, अगर आपको कुछ हो जाती तो मैं ऐसे ही मर जाती। अब आप ही मेरी सब कुछ हो। मैं तुम्हें समझ नहीं पाया हरियाली, लेकिन अब जान गया हूँ कि तुम ही मेरी पत्नी हो। मैं तुमसे ही शादी करूँगा। यहाँ सुनकर हरियाली खुश
खुश हो जाती हैं। फिर दोनों शादी करके एक साथ मिलकर खुशी खुशी रहने लगते हैं।